السلام علیکم خواتین و حضرات، پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے میں آپ لوگوں کو آج کے شو میں خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم سب آج کی کامیابی کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں. خوشی کی بات ہے، دیر سے صحیح، لیکن پاکستان ٹیلی ویژن نے روایت تو ڈالی کہ وہ اپنے فنکاروں کی پذیرائی کے لیے اس طرح کے شوز منعقد کرنا شروع کر دیے ہیں. زندہ قومیں اپنے فنکاروں کو ان کی زندگی میں ہی ان کے کیے ہوئے کاموں پر مبارکباد اور داد دیتے ہیں، ان کے تعزیتی جلسوں کا انتظار نہیں کرتے. آج کے سلسلے میں ہم سب جمع ہوئے ہیں. آج نے لوگوں کو ہنسایا بھی، رلایا بھی، اور یہی وجہ ہے کہ وہ ایک کامیاب سیریل قرار دی گئی. کسی بھی سیریل کی کامیابی کسی فرد واحد کی وجہ سے نہیں ہوتی، بلکہ پورا ٹیم ورک ہوتا ہے جس کی وجہ سے کوئی بھی چیز کامیابی سے ہمکنار ہوتی ہے. طارق جمیل خوش قسمت پروڈیوسر ہیں کہ انہیں ایک اچھی ٹیم ملی جس کی وجہ سے یہ آج جیسی پروڈکشن آپ کے سامنے آئی اور آپ لوگوں نے اسے دیکھا، پسند کیا اور سراہا. زندگی گزر گئی اسٹیج کے اس حصے پہ بیٹھتے بیٹھتے. آج اس پروگرام کے پروڈیوسر نے ہماری کرسی وہاں لگا دی ہے، تو اب میں آہستہ آہستہ آپ کی تالیوں میں اتر کے وہاں تک جاتا ہوں. پروگرام کا میں آغاز کر رہا ہوں ایک ایسے کردار سے جس نے اس سیریل میں بڑی انتظامی صلاحیتیں دکھائیں، اور وہ صلاحیت ان کے کردار میں بھی نظر آتی ہے. ٹیلی ویژن کی بڑی معروف آرٹسٹ ہیں، تشریف لاتی ہیں باس مہک علی. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ I'm fine. باس کا رول کیا آپ نے؟ جی. کیوں؟ کیوں؟ اس لیے میں آپ کو باس نہیں لگی اس میں. اب یہ تو لوگوں فیصلہ کریں گے کہ باس لگی تھی یا نہیں لگی تھی. لگی تھی باس؟ کیسا لگا باس کا رول؟ جی بہت اچھا. آپ کے ساتھ سین میں زیادہ تر کون تھا؟ سہیل. سہیل کون تھا؟ جی میرا اسسٹنٹ. آپ کا ملازم؟ جی. کیسا ملازم تھا؟ جی کچھ ٹھیک نہیں تھا، اس لیے کہ کام میں انٹرسٹ نہیں لیتا تھا اور باس میں آنکھ رکھتا تھا. نہیں تو بتائیے نا، جو بات میں کہہ رہا ہوں کیا وہ صحیح ہے؟ جی ہاں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. شرما کے آپ نے کہا، اس کا مطلب میں بات ٹھیک کہہ رہا ہوں. تو دیکھیے اس میں کوئی گھبرانے یا پریشان ہونے کی تو بات ہی نہیں ہے. اگر آپ یہ سمجھتی تھی کہ وہ ایک اچھا ملازم نہیں ہے تو آپ مالک تھیں، اس کو نکال دیتی نوکری سے. معین صاحب میں تو اگلے قسط میں ہی کام کر دیتی، لیکن انہوں نے پتہ نہیں رائٹر صاحبہ کو کیا گھول کر پلا دیا تھا کہ وہ کہنے لگے کہ سیریل ختم ہو جائے لیکن یہ ملازمت آپ کے یہاں ہی کرے گا. بائی دی وے کاروبار کیا تھا اس میں آپ کا؟ بس ذکر ہی ہوتا تھا. جی امپورٹ ایکسپورٹ. کیا امپورٹ کرتی تھیں اور کیا ایکسپورٹ کرتی تھیں؟ جی جو ایکسپورٹ کرتی تھی وہی امپورٹ کرتی تھی، اور جو امپورٹ کرتی تھی وہی ایکسپورٹ کرتی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. میں بھی اب تھوڑے دنوں میں امپورٹ ایکسپورٹ کا کاروبار شروع کرنے والا ہوں. جب بات ہو ہی رہی ہے تو میں پھر اگر آپ اجازت دیں تو آپ کے ایک ملازم کو امپورٹ کرنا چاہتا ہوں یہاں پر. معین صاحب کس ملازم کو؟ اسی کو جس نے آپ کو بہت ستایا تھا. آپ کی تالیوں میں تشریف لا رہے ہیں سمیع ثانی. میڈم ڈونٹ بی سو ہارش. اچھا مطلب یہ کہ کچھ زیادہ ہی ستا دیا آپ نے سیریل میں لگتا. اچھا دوسری سیریل تھی آپ کی سمیع؟ جی میڈم. کیسا لگا آپ کو کام کرنا؟ سر بہت اچھا لگا. بھائی کس کے ساتھ کام کرنا اچھا لگا سیریل میں؟
बॉस के साथ। चेहरे पे भी मक्कारी है इस वक्त तुम्हारा। अच्छा आपको इस सीरियल से क्या मिला, क्या सीखा? मोइन भाई मुझे बहुत कॉन्फिडेंस मिला और सबने मेरे साथ बहुत ताबन किया। अच्छा बहुत कॉन्फिडेंस मिला आपको, किससे? बॉस। मैंने इन्हें सिखाया कि ये बचपन की मंगेतर को छोड़ दें, मंगनी तोड़ दें और इतनी अच्छी लड़की को छोड़ दें और बॉस को लाइन कराएं। सर इतनी सारी तारीफ। अच्छा उसको तारीफें समझ रहे हैं वो? एक साथ। वैसे आपने ये मंगनी तोड़ के अच्छा नहीं किया, आप मानते हैं इस बात को कि आपने गलत काम किया, माँ की नाफरमानी की आपने? हाँ कह दो, क्या हर्ज है? नाफरमानी तो की ना नाफरमानी। पाकिस्तान टेलीविजन ने आपको ये मौका फराहम किया है कि आप अपनी अम्मी के कदम छुएं, उनसे माफी मांगे, तौबा करें और आइंदा ये वादा करें कि आइंदा मंगनी नहीं तोड़ेंगे आप, समझ गए? खवातीन हजरात, इनकी वालदा को बुलवा रहा हूँ, वो वालदा जिन्होंने माँ और बाप बन के इनको पाला, टेलीविजन की बड़ी टैलेंटेड आर्टिस्ट कैसर नकवी। जितने सारे लोगों के सामने तो माफ कर दें। बात मत करो मुझसे तुम। बताइए कुछ इतनी अच्छी लड़की मिली थी, मंगनी तोड़ दी, देख ले कितने नालायक हैं। अच्छा आप क्यों चाहती थी कि इनकी शादी उसी लड़की से हो, तहनियत से ही हो? भाई वो मेरी बहन की बेटी थी और खानदान की लड़की थी और अच्छी लड़की थी, तो मैं चाहती थी कि उसी से शादी हो इनकी। तो बॉस में क्या बुराई नजर आई आपको? बज़ाहिर तो कोई बुराई नहीं थी, लेकिन उस रिश्ते के टूटने का बहुत अफसोस था मुझे, और ये भी अफसोस था कि मैंने इतनी मेहनत और मशक्क़त से इन्हें पाला तो ये मेरी नाफरमानी की इन्होंने, इस बात का भी सदमा था। अच्छा एक बात बताइए, क्या आप इस बात की फेवर में हैं कि बचपन में मंगनी कर देनी चाहिए जबकि ज़माना इतना आगे निकल गया है? नहीं मैं इस फेवर में तो नहीं हूँ, लेकिन ड्रामे में डिमांड थी, स्टोरी इस तरह की थी तो वो सिलसिला चल रहा था, वरना मैं बिल्कुल इसके हक में नहीं हूँ कि बचपन में मंगनी कर दी जाए। बहुत नाराज हुई थी आप जब मंगनी तोड़ने का इन्होंने ऐलान किया था? जी बिल्कुल। बहरहाल जब बात चली रही है तो मेरा ख्याल है जिसकी मंगनी टूटी है उसको बुला के पूछा जाए कि साहब उसके दिल और दिमाग पे क्या गुजरी। तशरीफ ला रही है तहनियत मंगेतर तलत हुमा। जी जी प्लीज। अम्मा आज सबके सामने अपनी ख्वाहिश पूरी कर ली। पहले तो मंगनी तोड़ दी, अब टूटे हुए रिश्ते जोड़ना चाहते हो? अम्मा मैं इनकी बात थोड़ी कर रहा हूँ। तो क्या मतलब है तुम्हारा नाम है? अम्मा ये तो आज से मेरी बहन है। ये शट अप। ये भी अच्छा। अच्छा ये कहती थी कि मान जाओ ना घर के रहोगे ना घाट के। आपको धोबी का कहा है इन्होंने। अच्छा एक बात बताएं महक अली, अगर अगली सीरियल में आप बॉस बनी तो क्या आप इन्हें दोबारा मुलाजिम रखना पसंद करेंगी? अरे तौबा कीजिए मोइन साहब, इनके बजाय तो मैं किसी जाहिल गंवार आदमी को मुलाजमत दे दूं, वो बहुत काफी होगा। तो इंशाल्लाह अगली सीरियल में मैं आपके साथ काम करूंगा। तलत हुमा बहुत चुपचाप बैठी हुई हैं, ये अंगूठी वाली हरकत आपको कैसी लगी अभी? बहुत अच्छी। क्यों? इसलिए कि मैं भी इनको पसंद नहीं करती थी। नहीं क्यों पसंद नहीं करती थी? इतना अच्छा लड़का है, शक्ल सूरत का अच्छा, तालीम और तरबियत का इतना अच्छा। रुकिए रुकिए मोइन साहब जी, पहले अपनी बात आप ये दुरुस्त कर लें कि तालीम तो चले इनकी ठीक है, लेकिन तरबियत इनकी अम्मी ने सही नहीं की थी। अगर तरबियत सही होती तो ये माँ के फैसले से इनकार नहीं करते। हाँ बिल्कुल, बल्कि माँ के सामने दूसरे को अंगूठी दे रहे हैं, देखिए ना खलफ औलाद। अच्छा एक बात बताइए, जब आपको पता चला कि लड़के ने जी मंगनी तोड़ दी है तो एक मशरकी लड़की होने के नाते आपके दिल और दिमाग पे क्या गुजरी? कुछ नहीं हुआ, बहुत खुशी हुई। ये पहली मिसाल है लड़की की मंगनी टूटने के बाद वो कह रही है बहुत खुश हुई। अच्छा एक बात बताइए जी,
ये तो घर वालों की पसंद से हुई थी ना जी। अगर आपको चॉइस दी जाती कि आप अपनी पसंद बताएं तो फिर आप किसे पसंद करती? बता दूं इतने लोगों के सामने? हाँ हाँ प्लीज। मुझे शर्म आ रही है। क्यों? मैं आपका नाम कैसे लूं? आपने ठीक कहा, आपको शर्म आनी भी चाहिए, आपके बराबर मेरे बच्चे हैं। तो अंकल फिर आप किसको बुला रहे हैं? अच्छा आप डायरेक्ट अंकल पे आ गई जी। सब मैं अब आपकी मुलाकात एक ऐसे किरदार से, एक ऐसे दोस्त से करवा रहा हूं जिसने अपने दोस्त की दूसरी शादी तो करवा दी लेकिन बेचारा वो अपनी दूसरी शादी ना कर सका। तशरीफ लाइए हजरत मेराजुद्दीन। ये खबरें पढ़ते पढ़ते अचानक आपको क्या सूझी? आई जस्ट वॉन्टेड टू हैव अ चेंज। आई सी You wanted to have a change. Yes. You got the change. Of course. Of course. तो फिर तो एक रुपए 32 पैसे ही मिले होंगे। अच्छा, मतलब आप एक तब्दीली चाहते थे, आप उस यकसानियत से तंग आ गए थे, बोर हो गए थे। जी। एक बात बताइए, आपने अपने दोस्त जलीस की दूसरी शादी क्यों करवाई? मेरा ख्याल है मोहिन के एक पुरखलूस दोस्त की हैसियत से मैंने एक अच्छा काम किया था। मैंने कोशिश की थी उसका घर बसाने की, उसमें कोई बुरी बात तो नहीं है। लेकिन कितनी अजीब और अफसोस की बात है कि आप दूसरी शादी करने में कामयाब ना हो सके जबकि आप हमेशा अपनी बीवी को खातून अव्वल कहते थे। जी हाँ, आपकी खातून अव्वल को बुलवाता हूँ, मिसेस हमदानी सलमा शाहीन। आपने सुना ये आपके शौहर अव्वल क्या कह रहे थे? इनकी इन्हीं हरकतों की वजह से इन्हें मैंने खबरों से निकलवाया और अब इंशाल्लाह ड्रामे से भी निकलवाऊंगी। आपसे फिर बात अधूरी रह गई महाराज साहब, दूसरी शादी क्यों नहीं किया? भाई बात यह है कि मैंने तमाम ये मैरिज ब्यूरोज और शादी दफ्तर और जो खवातीन शादियां रिश्ते लगाती थी उनसे बहुत रुजू किया लेकिन जहां भी रिश्ता लग जाता कोई किरण नजर आती थी उम्मीद की तो वहां पर वो लोग कहते थे कि भाई आपसे शादी नहीं करेंगे हम अपनी बेटे की, इसलिए कि आप बहुत झूठ बोल चुके हैं टीवी पे। भाई अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम थी तो एक ऐसी खातून को मैं भी जानता हूं जो इस काम की माहिर थी, आप शाकरा भाभी से मिल लेते। किसके नाम ले रहे हैं आप? अरे बैठिए बैठिए, इतना मोहिन साहब कमाल करते हैं, उन्होंने तमाम घर बर्बाद कर दिए लोगों के। हाँ मैं आपकी इस बात से वैसे इत्तेफाक तो करता हूँ लेकिन मजबूरी है कि उनको बुलवाता हूँ। तशरीफ ला रही हैं शाकरा भाभी मुबस्सिर खान। आपसे तो इशारों में बात करना अच्छा लगता है, पता नहीं किस वक्त बर्बादी फैला दें। ये शाकरा भाभी आप दूसरों के घरों को इस तरह बिगाड़ती हैं, कैसे बिगाड़ देती हैं आप? दूसरों की बात छोड़िए मोइन साहब, अभी मैं आपके घर से आ रही हूँ। दीदी मैं क्या कह रहा था, अब यकीन आ गया? मेरा साहब मेरा नाम भी मोइन अख्तर है, कोई अहम ही नहीं हूँ, मैंने भी पड़ोसियों का एड्रेस दिया था। पड़ोसियों से मैंने आपके घर का एड्रेस मालूम कर लिया था। आज घर वाले सब गए हुए हैं। अच्छा एक बात बताइए, आप तो कानून दा भी हैं, लॉयर भी हैं, आप आम जिंदगी में भी ऐसी हैं क्या? नहीं आम जिंदगी में तो मैं ऐसी नहीं हूँ, पहले ऐसा करती हूँ कि घर बिगड़वा देती हूँ फिर कोर्ट में मिला के उनको मिलवा देती हूँ। मैं आपको दूसरे हिस्से में आज के शो की खुशामदीद कहता हूँ। अब मैं आपकी मुलाकात एक माँ से करवाता हूँ, एक ऐसी माँ से जिन्होंने अपनी औलाद का सुख अपनी जिंदगी में देखा, फिर दुख देखा और फिर सुख देखा। बहुत अच्छी माँ है वो, बहुत उम्दा बीवी हैं वो, टेलीविजन की नामवर आर्टिस्ट हैं। तशरीफ ला रही हैं माँ आयशा खान। शुक्रिया मोइन भैया, तुम्हें पता है मैं अपने शोहर यानी अजमत के अब्बा और बड़े बेटे और दुल्हन के बगैर कहीं नहीं जाती। अच्छा
You mean whole tabbar is here? अब मुझे ये तो पता नहीं मीन बीन क्या है, पूरा कुनबा हमारा साथ जाता है माशाल्लाह। अच्छा तो कुनबे को आप बुलवाएंगी या मैं बुलवाऊं? तुम्हारी इजाजत हो तो अजमत के अब्बा को मैं बुलवा लूं। जी जरूर जरूर। ए अजमत के अब्बा, जाने क्या तैयारी कर रहे हैं, आज तो खिजाब भी लगाया है, जल्दी आ जाओ। शुक्रिया। महमूद अली, टेलीविजन के नामवर आर्टिस्ट, तमगाए हुस्ने कारकर्दगी हासिल किया। मोहिनी, इसका मतलब है मैं बड़ी खुशकिस्मत बीवी हूं। जी हाँ, सीरियल में। जी अब अच्छा, अब और इजाजत दो तो मैं अपने बड़े बेटे को बुलवा लूं। मेरी तरफ से आपको पड़ोसियों को भी बुलाने की इजाजत है। बहुत बहुत शुक्रिया। बुलवा लीजिए। जीते रहो। जी शुक्रिया। ए शाहिद, ए मियां साहबजादे, अब आप ही जाओ। पहली दफा सीरियल में काम किया और बहुत टिक के काम किया, हनीफ मोहम्मद। बेटे तो हो गए, अब आप इजाजत दें मैं अपनी बहू को बुला लूं। आप बहू को, हू बहू को, सबको बुलवा लो। शहना साहिल। डॉक्टर हैं बाय प्रोफेशन, डॉक्टरी करती हैं, आम जिंदगी में डॉक्टर हैं, और बहू का रोल बहुत उम्दा किया था। अब मुझे इजाजत है सवालात करने की आपसे। एक बात सिर्फ मैं कह दूं कि अल्लाह करे ऐसी बहू जैसी कि इस आंच में दिखाई है हर एक के नसीब में हो। महमूद अली साहब, आपसे सवाल करना चाहता हूं कि ये सुसर बनने का आपको कौन सा तजर्बा था? मोइन, मेरे ख्याल में ये कोई 142वां तजुर्बा था सुसर बनने का। माशाल्लाह। लेकिन मोइन, मेरे ख्याल में सुसर से ज्यादा मैं इस सीरियल में बाप अच्छा बना, और ये देखने वाला। अच्छा, 145वीं मर्तबा आप ससुर बने हैं ना, इन सारे ससुरों में आपको अपनी बीवी कौन सी अच्छी लगी थी? भैया जो सामने हो वही अच्छी लगती है। अब मोहिनी से कुछ भी कहो, मुनाफिकत कहो, कुछ कहो, और जमाना भी कुछ ऐसा ही है, जो सामने हो उसे ही अच्छा कहना चाहिए। जी हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। आप तो बहुत सीजनड आर्टिस्ट हैं महमूद अली साहब, आप उस वक्त से टेलीविजन पर काम कर रहे हैं जब पाकिस्तान में सिर्फ चंद सौ टेलीविजन सेट्स थे, उस वक्त से आप काम कर रहे हैं, यानी इतने सीनियर आर्टिस्ट हैं, आज कैसा लगा? आज मोइन, इतना अच्छा सीरियल था, इससे मुझे बहुत यानी ब्रेक मिला काफी दिनों के बाद। मैं बीच में दरमियान में जो रोल करता था वो बस ये सपोर्टिंग होते थे, जाहिर है ऐसे रोल सपोर्टिंग होते हैं, लेकिन आज में ये बुनियादी किरदार था कहानी का, और इसमें मुझे बड़ी दाद मिली। एक तो ये कि एक शादी में एक साहब मिले, बुजुर्ग थे, उन्होंने कहा कि महमूद अली साहब, पाकिस्तान के सारे एजड लोग, औरतें और मर्द और ख़वातीन, उनकी तरफ से आपको मुबारकबाद, आपने हमारी रिप्रेजेंटेशन बहुत अच्छी की। मोइन, शोहर किसके थे? हाँ, ये तो बात बिल्कुल ठीक है, हर मर्द के पीछे एक औरत का हाथ तो जरूर होता है। सही कह रहे हैं आप, एक औरत का हाथ होता है, बेशक होता है। लेकिन एक वाक्य और मैं आपको बता दूं, इसी सीरियल से मुताल्लिक था। मैं बाजार में कुछ खरीद रहा था, अपनी गाड़ी में बैठकर मैं वापस रिवर्स कर रहा था गाड़ी, तो एक बड़े मियाँ बहुत यूं यूं करते हुए देखते हुए आए, कह रहे रुक जाइए रुक जाइए। मैं बोला पता नहीं क्या बात है, मैं उतरा अपनी गाड़ी में से, उतर के इधर उधर देखने लगा, शायद कोई एक्सीडेंट हो गया क्या। जब वो करीब आए तो कहने लगे गलती आपकी है। मैंने कहा हुजूर मेरी क्या गलती, मैंने क्या, ऐसी अच्छी लड़की को ऐसी जगह ब्याह दिया आपने।
अब मैं समझ गया कि ये आँच का झुलसा हुआ आदमी है, आँच का झुलसा हुआ मैं समझ गया। मैंने कहा हुजूर, मैं भी थोड़े ड्रामा करने लगा। मैंने कहा हुजूर मेरी क्या गलती है, देखिए ना वो आदमी इतना अच्छा था, उससे मैंने शादी की, क्या वो बुरा आदमी था? आदमी तो अच्छा था, बच्चे तो बुरे थे, बच्चे उसे टिकने नहीं देते थे। इससे वो जो साहब थे उनकी इन्वॉल्वमेंट का अंदाजा हुआ कि वो इस सीरियल में कितने इन्वॉल्व हुए। अच्छा आप ये बताइए, जब बात इन्होंने बेटी की वो साहब ने भी इनसे ये कहा, तो आपको कैसा लगा? बुरा लगा होगा, बहुत तकलीफ पहुंची होगी जो कुछ आपकी बेटी के साथ हुआ। सच्ची बात ये है मोइन, मैंने उसमें एक एक्सप्रेशन भी दिया था, जब पहली दफा शगुफ्ता का मंगेतर हमारे घर आता है तो मैंने कहा था जीते रहो, मुझे दिल से पसंद बात नहीं थी, लेकिन हम सबको इस बात का एहसास है और पता है कि औरत चाहे कहीं पहुंच जाए, किसी मकाम पे हो, लेकिन उसका असली घर, उसकी पनाहगाह, उसका जो जोर होता है एहसास तहफ्फुज, या बाप का घर और उसके बाद शोहर का घर होता है, इसमें कोई शक नहीं है। डॉक्टर साहब आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ, आपकी आम जिंदगी में शादी हो गई है? जी हाँ। कभी आपकी सास ने ये रोल देखा? जी वो बहुत शौक से देखती है। अच्छा, तो कभी उन्होंने ये कहा कि काश तुम आँच जैसी बहू होती? मोइन साहब मुझे अब घर वापस भी जाना है। नहीं नहीं, मतलब कभी कहा उन्होंने कि ऐसी होती तो क्या बात थी? मेरे सामने तो नहीं कहा, पीछे कहो उसका मैं नहीं कह सकती कुछ। कभी आपने अपने शौहर को आम जिंदगी में उनकी अम्मा के खिलाफ भड़काया? सीरियल में, सीरियल में तो एक दफा भड़काया था, लेकिन लुत्फ तो जब है ना, जब आम जिंदगी में भी भड़काएं। मेरे ख्याल में मोइन साहब शाकरा भाभी का रोल आपने क्यों नहीं किया? वेरी गुड। कर सकती थी मैं, ऐसी बात नहीं है। अच्छा हनीफ जी, सर साहबजादे थे आप जी, बेटे, बड़े सादतमंद बेटे, शादी की आपने इनसे सीरियल में, घर वालों की पसंद थी या आपने अपनी पसंद से शादी की थी? नहीं, ये घर वालों की पसंद थी। घर वालों की पसंद थी या जरूरत नहीं हुई अपनी कोई पसंद बताने की? नहीं मोहित साहब, ऐसी कोई बात नहीं थी। एक्चुअली मुझे अपने वालदेन पर पूरा भरोसा था और आपके सामने है वैसे तो। मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि आपकी तरबियत इस अंदाज से हुई थी कि इस बात की जरूरत ही आपको नहीं पड़ी कि आप अपनी पसंद बताते, और आप घर वालों की पसंद से खुश भी हैं जी। अच्छा, आपका एक बेटा भी था जो जिससे कोई काम ही नहीं था सिवाय क्रिकेट खेलने के, वो कहाँ है? वो आज आए नहीं। छोटे का जिक्र कर रहे हो? जी हाँ जी हाँ। मोइन जी, ये बड़ों की महफिल में छोटों का क्या काम? नहीं लेकिन फिर भी आपके वो कुंबे का एक हिस्सा है ना, वो जरा हमसे नाराज नाराज सा रहता है कि हम डांटते रहते हैं, इसलिए वो बैठा है। कहाँ है, कहाँ? मोइन जल्दी बुला लो। नहीं नहीं, मैं जाके क्रिकेट खेलने निकल जाएगा। मैं वहीं जाके बात करता हूँ। साहबजादे जरा खड़े होंगे आप, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक। घर में तमाशे हो रहे हैं, घर में वाकयात हो रहे हैं, घर में हालात बिगड़ रहे हैं, घर में बहन वापस आ रही है, लड़ रही है, तुम क्रिकेट खेल रहे हो। ख्वातीन हजरात, इस सीरियल में जो मुकदमा लड़ा गया उसमें वकील हजरात ने बड़ी जरा की और उसे लोगों ने बड़े ध्यान से सुना। उन वकीलों में से एक वकील साहब तशरीफ लाते हैं, ये जलीसुल हसन के वकील थे, जनाब अजमत अंसारी। आप जलील साहब का मुकदमा लड़ रहे थे ये जानते हुए भी कि दो खूबसूरत खवातीन बीच में इन्वॉल्व हैं और आप जीतेंगे नहीं? जी हाँ मोइन साहब, मैं तो इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि जर जमीन और जन का ये सिलसिला ही गलत है, और मैंने तो अभी इरादा कर लिया कि शायद मुकदमात की पैरवी करना ही मैं तर्क कर। अच्छा, लेकिन जो कुछ भी हुआ, लेकिन आप तो माल पीट रहे थे ना? जी हाँ जी हाँ, जो चेक इन्होंने दिए हैं जलील साहब ने, मेरी जेब में अब तक पड़े। कैश नहीं हुए वो? अच्छा, उम्मीद नहीं है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बिगड़ी हुई बात को बना देते हैं, संभाल लेते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बनती हुई बात को बिगाड़ देते हैं। ऐसे ही एक किरदार को मैं बुलवा रहा हूं, नौकरानी थी हाजरा, चीफ ला रही है शाहीन जाफरी।
आपका ये किरदार बहुत पसंद किया गया, आपने इसको बहुत अच्छी तरह से किया, तो जब आपने इसको स्क्रीन पर देखा तो आपको महसूस हुआ कि आप बिल्कुल वैसी हैं जैसी जो लगाई बुझाई करने वाली औरतें होती हैं? वो तो जी ये लोग देखने वाले ही फैसला करेंगे। तो साहब फैसला कीजिए, कैसा किया था इन्होंने कह रहे। और अब मैं इस सीरियल के एक और वकील को दावत देता हूं, बहुत उम्दा वो वकील थे, उनकी जिरा को बड़े ध्यान और सब्र सुकून से लोगों ने सुना, बड़े उम्दा और बड़े ठोस दलायल दिए, और वो खुद भी टेलीविजन के एक बड़े मंझे हुए फनकार हैं, वकील सुल्तान खान। क्या हाल है सुल्तान? बस पहले तो आप मुबारकबाद कबूल कीजिए, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस किया आपने। थैंक यू मोइन। एक बात बताइए, आप तो एक सरफिरे एक्टर हैं, ये दो किस्तों का रोल कैसे कबूल कर लिया आपने? मोइन वो अदाकार ही नहीं जो सरफिरा ना हो। वेरी गुड। जहां तक ताल्लुक है मुख्तसर का, तो मेरे ख्याल में डरना मुख्तसर चीज से ही चाहिए, बड़ी चीज तो नजर आती है। सही बात है, मतलब आपका इशारा मेरी तरफ है। और दूसरा मुहिम मैंने इसलिए एक्सेप्ट किया था ये रोल कि इसमें एक तो जिरा करने की परफॉर्मेंस की गुंजाइश थी, और इससे पहले मैंने एक बैरिस्टर का रोल किया था, वो भी मतलब स्पेशल अपीयरेंस थी, और उसमें मुझे जिरा करने का मौका नहीं मिला था। इसमें मुझे मौका मिला, और सबसे लुत्फ की बात यह है कि वो और सुल्तान खान। अच्छा, मतलब टाइटल जो आता है उसमें लिखा होता है ब्ला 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 और सुल्तान खान। पैसे तो नहीं मिलते ना, कम से कम क्रेडिट का प्लेजर तो मिलता है आर्टिस्ट को। कितनी सीरियल में आया है और सुल्तान खान? कोई जहां जहां मैंने मुख्तसर किरदार किए हैं वहां, मतलब दो तीन दफा आया है, इंशाल्लाह चौथी दफा आएगा। और कैसे हो सुल्तान खान? ठीक हो। तीसरे हिस्से में आपको खुशामदीद। मैं अब आपकी मुलाकात एक बड़ी ज़हीन आर्टिस्ट से करवाता हूँ, छोटी सी है बड़ी टैलेंटेड, इस्तकबाल कीजिए अनिका गौहर। कैसी है अनिका? ठीक। कितनी प्यारी फ्रॉक पहनी हुई है। थैंक यू। कोई बात नहीं, किसने दिलाई थी फ्रॉक? ये दिलाए नहीं थी, ये मेरी खाला ने दी। अच्छा, आपकी खाला ने आपको ला के दी थी। अब्बू कैसे थे सीरियल में? अच्छे थे। मतलब कितने अच्छे थे? बहुत अच्छे थे। फिर भी कितने अच्छे थे? ज्यादा अच्छे थे। अच्छा, ज्यादा अच्छे थे। अब्बू जब बेचारे घबराते थे, आपने कभी उनको खाना खिलाया, कभी उनको चाय वाय पिलाई सीरियल में? नहीं। तो ये तो बेटियों का फर्ज है ना कि अपने अब्बू का ख्याल रखें। जी। आप अपने घर में अपने अब्बू को चाय पिलाती हैं, पानी का ग्लास ले जाके देती हैं? बस पानी का ग्लास ले जाके देती। आपकी जो मम्मा घर में आई थी वो आपको कैसी लगी थी? अच्छी लगी थी। तो फिर इतना बुरा सलूक क्यों सब लोगों ने किया उनके साथ? तो सब मदर थी ना, तो अच्छी। बेटा माँ तो माँ होती है ना? जी। अच्छा खैर, हम आपके भाई और बहन को भी बुलाते हैं। इन दोनों आर्टिस्टों ने भी अपने फन का बेहतरीन मुजाहरा किया, गो के उनकी आमद बहुत ज्यादा नई नई है, आपकी तालियों में तशरीफ ला रहे हैं फरहीन नफीस और कुंवर नफीस। आप दोनों आम जिंदगी में भी सगे भाई बहन हैं? जी। बड़ा कौन है दोनों में? ये है फरहीन। इधर आइए जरा मेरे पास। यानी एक हद होती है बेटा गुस्से की, एक हद होती है बदतमीजी की, आपने तो सारी हदें क्रॉस कर दी। क्यों? जो डायरेक्टर कहेगा वही करूंगा। अच्छा, इस वक्त डायरेक्टर तो मैं हूं ना जी। अप्पड़ मारिए उसको। नहीं मार सकते ना आप? क्यों मारूं, बेचारी बच्ची है। तो फिर इसी तरह से आप कह सकते थे कि मैं क्यों अपनी माँ पे इतना गुस्सा करूं?
वो तो स्टेप मदर दिखाई। वैसे कैसी थी, उन्होंने तो इतना ख्याल रखा आपका, इतना समझाया आपको, इतना प्यार किया, फिर आपने इतना गुस्सा क्यों किया? मस्का लगा रही थी ना वो। अच्छा, अब भी वो तीखापन गया नहीं है? सीरियल खत्म हो गई है लेकिन मस्का लगा रही थी ना वो। नहीं लेकिन देखे ना, आखिर में तो आपने फिर उनके लिए कैसा सेलिब्रेशन किया, फूल पत्तियां बिछाई आपने, केक रखा, कहा मम्मा केक काटिए। हैप्पी एंडिंग करनी थी। अच्छा, अगर ये एंड आप पे छोड़ दिया जाता, आप इसका क्या एंड करते? वो ही छुरी मारते। इनके वालिद भी यहाँ पर बैठे हुए हैं, वो सबक लें बच्चे की इस बात से, और कोई ऐसा काम करने की कोशिश मत करना। इधर आइए आप। क्या हाल है आपके? मैं ठीक हूँ। आपने बहुत अच्छा काम किया, आपको मालूम है? जी। ये क्या बात हुई, दूसरा होता कहता नहीं साहब मुझे क्या पता है, तो आप लोग फैसला कीजिए। आपने अच्छा काम किया, आपको मालूम है? गुड। ये इसको रोका नहीं आपने? मैंने बहुत कोशिश की लेकिन क्या करती, हाथों से निकल गया। अच्छा, ये होता है बाज जो बॉर्न एक्टर होते हैं, आर्टिस्ट होते हैं, वो सीन करने के बाद भी बहुत देर तक वो तासुर कायम रहता है गुस्से का, क्या इसमें भी रहता था? नहीं। अच्छा, वो धड़ पड़ हुआ खत्म, उसी अम्मा से जिसको छुरी मारने पर तैयार है उससे कह रहे हैं कि आंटी जरा कुछ खिलाइए ना आपके पास। एग्जैक्टली क्यों दोगले? ये करते हैं मतलब वहाँ इतना मार कुटाई से भरपूर शाकर। अच्छा खैर, अच्छा ये बताएं कि ये जो इसका एंड हुआ है, आप समझती हैं कि ये अच्छा एंड था? जी। अम्मी कैसी लगी थी? कौन सी वाली? अच्छा दूसरी वाली। शुरू में तो नहीं अच्छी लगी थी, फिर अच्छी लगने लगी। यानी उन्होंने अपने किरदार से, अपने बिहेवियर से, अपनी मोहब्बत से आप लोगों का दिल जीत लिया? नहीं, उन्होंने स्क्रिप्ट से हमारा दिल जीत लिया। ये सारा कुछ देखने के बाद क्या आप इस नतीजे पे नहीं पहुंची कि आपके वालिद वाकई एक मजलूम आदमी थे? थे तो शायद। नहीं देखे ना कितनी उन पे मुसीबतों के पहाड़ टूटे, बच्चे बदतमीज, एक बेगम चली गई, दूसरी नाराज हो गई, मुकदमा कर दिया, तो आपको तरस नहीं आता था अपने वालिद पे? जी आया था एक सीन में। किस सीन में? वो जब मैं उनके लिए वो कप में दूध लेके आती हूँ। तो उस वक्त आपके वालिद ने क्या एक्सप्रेस किया था? कि वो उन्होंने यही एक्सप्रेस किया था कि he wasn't missing anyone, मतलब ना उल्फत को ना आसमा को। मतलब वो अपने तौर पे ये बता रहे थे कि मैं मुझे किसी की जरूरत नहीं है, लेकिन अंदर जरूरत थी। जी थी। आप सबने बहुत अच्छा काम किया। मैडम यू आर अ ग्रेट एक्ट्रेस, थैंक यू वेरी मच, बहुत सारी तालियां, थैंक यू। बैठिए उधर। और अब ख्वातीन हजरात, आपने आज देखी, पसंद की, आज के हवाले से आज की राइटर को जहमत दूंगा, इस सीरियल के हवाले से बड़ी भारी जिम्मेदारी उन्होंने कबूल की थी और उसे बड़ी खुश उसलूबी से पूरा किया, निभाया। इस्तकबाल कीजिए आज की राइटर नाहिद सुल्ताना अख्तर। बातचीत शुरू करने से पहले तो जो ढेरों मुबारकबादें हैं लोगों की, उसे कबूल कीजिए। बहुत शुक्रिया। बहुत पसंद किया लोगों ने, नवाजिश। तारीफ बहुत सुनी होगी आपने, लेकिन मैं तारीफ से ज्यादा कुछ तनकीद करना चाहूंगा, कुछ एतराजात हैं जो लोगों के जहनों में हैं, वो आप तक पहुंचाना चाहता हूं। खवातीन ने एतराज किया है कि आपने अपनी सीरियल में एक जगह पर उल्फत को जलीस के कदमों में बिठा दिया। खवातीन ने कहा कि आप एक औरत होने के नाते आपने औरत की तजलील क्यों की? भाई जहां सारे मर्द औरतों के कदमों में पड़े हैं, अगर मैंने एक औरत को एक मर्द के कदमों में बिठा दिया तो कौन सा गजब हो गया?
अच्छा, माफ कीजिए, इसमें कोई ताली बजाने की बात नहीं थी। मैं तो उन मर्दों में से नहीं हूँ जो औरतों के कदमों में बैठा रहे। वैसे एक बात बताऊं आपको कि जब तक उल्फत नहीं बैठी थी मर्द के कदमों में, तो वो सीरियल बहुत नापसंद की जा रही थी मर्दों में। वो कह रहे थे कि क्या हिमाकत है कि वो जी। बस वो औरत ही औरत को दिखाए चली जा रही है और वो मालूम हो रहा है कि वो आसमानों पे उड़ रही है। लेकिन जहां वो कदमों में बैठी उसके बाद मुझे ये उसकी रिपोर्ट मिली कि मर्द बहुत शौक से देख रहे हैं, औरतें नजरें चुरा रही हैं। लेकिन एक बात आपको मैं बता दूं कि औरत की असल सुर्खरूही वही है कि जहां वो झुक गई। अब देखिए उसके बाद हुआ ये कि जब जलीसुल हसन लास्ट एपिसोड में आए तो उन्होंने कहा कि उल्फत तुमने मेरे घर की शिराजा बंदी में जो किरदार अदा किया है वो मैं कभी नहीं भुला सकता। एक तो ये उसको मैं समझती हूँ कि वहाँ उसकी कंपनसेशन हो जाती है कि औरत कदमों में झुकी लेकिन उसको सुर्खरोई भी अता की। दूसरी बात ये कि ज़ाती तौर पे मैं ये समझती हूँ कि बड़ाई इसमें कोई हर्ज नहीं है अगर तस्लीम कर ली जाए कि मर्द की बड़ाई है, इसलिए कि अल्लाह भी ही है, उसे हम कभी शी नहीं कहते। तो जब ये है तो उसमें कोई उल्फत, एक आप पे इतराज ये भी है कि उल्फत जो कि एक बदमिजाज लड़की थी अचानक नेक परवीन बन गई, ये तब्दीली कुछ फिल्मी सी लगी लोगों को? नहीं, देखिए उसमें ये था कि बाबा महमूद अली साहब ने जो किरदार किया वो उन्होंने एक मौके पर ये कहा और मुख्तलिफ जगहों पर इस बात का इतराफ हुआ कि उनके तमाम बच्चों में सबसे अच्छी लड़की उल्फत ही थी और उल्फत उसका यानी नाम ही मोहब्बत था। तो वो वक्ती तौर पर ऐसा हुआ कि वो जैसे हर शख्स की ज़िंदगी में बहरान आते हैं और वो बहरान बाज़ात उसे उलट पुलट करके रख देते हैं, वही उसके साथ हुआ कि जब उसके साथ हुआ तो वो बिल्कुल बिखर के रह गई। लेकिन चूंकि उस फितरी तौर पर वो बहुत नेक लड़की थी इसलिए जैसे ही उसने उसको ओवरकम किया वो दोबारा एक अच्छी लड़की बन गई। तो वो नेक परवीन नहीं बनी बल्कि वो अपनी फितरत की तरफ लौट गई। और मैं ये समझती हूँ कि औरत की फितरत बहरहाल नेक है। और लेकिन आप कह रही है ना जितना नेक आपने पेंट किया है उस कैरेक्टर को, तो क्या एक नेक लड़की अगर झगड़ा हो जाए तो अपने बाप और शौहर का घर छोड़ के हॉस्टल में शिफ्ट हो जाती है, वहां चली जाती है? तो मुझे जबकि बाप भी ये कहते हैं कि नहीं मैं तुम्हारे साथ दूंगा, मैं तुम्हारे साथ हूँ। हॉस्टल जाने में कोई बुराई नहीं थी इसलिए कि हमारे पास इसके सिवा कोई चारा नहीं था कि उसे हॉस्टल ले जाएं, इसलिए एक लड़की के दो ही घर हैं मैका या ससुराल। तो जब वो ससुराल से रूट कर मैके में आई और वहाँ उसके साथ मुख्तलिफ घर वालों की तरफ से उसको बहुत ज़्यादा यानी इतना आजिज आ गई वो कि अब उसके पास एक ही सूरत थी कि या तो कहीं वो फरार हो जाए या कहीं पनाह ले ले। हॉस्टल उसके लिए पनाहगाह थी इसलिए वो वहाँ पहुँच गई। वैसे देखिए हम लोगों में तो एक आदत है कि तनकीद करते हैं, चाहे तनकीद सिर्फ बराए तनकीद हो, तामीरी ना हो, लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद मेरा ख्याल है हम सब मुबारकबाद पेश करें इतनी उम्दा सीरियल को लिखने पर। बात उल्फत की आपने की तो क्या ही मुनासिब होगा जब उल्फत खुद यहाँ पर मौजूद हो, टेलीविजन की बहुत उम्दा आर्टिस्ट, इस सीरियल का मरकजी किरदार उल्फत शगुफ्ता एजाज। खुश हैं? क्यों नहीं होंगी, पिछले हफ्ते घर वापस आना कैसा लगा? बहुत अच्छा कहना बहुत कम होगा क्योंकि आप लोगों ने इनिशियल एपिसोड्स में देखा जितना मैं कुंवर तो नहीं कहूंगी असीस ने उल्फत को तंग किया या जो भी बिहेवियर रहा उल्फत की तरफ, उससे उल्फत बहुत ज्यादा होपलेस हो गई थी। और उसके बाद ऐसा वेलकम किसे अच्छा नहीं लगेगा। जब आखिरी एपिसोड सभी ने देखी बड़ी दिलचस्पी से, हम भी उनमें शामिल थे, तो वो जब आप आई और वो डिम लाइट्स थी, फूल की पत्तियां पड़ी हुई थी, केक रखा हुआ था और बच्चे ने आपको केक काटने के लिए कहा, तो आपने सिर्फ उसकी तरफ बढ़ के एक लफ्ज कहा असीस, तो आप क्या समझती हैं कि वो सिर्फ उस पूरी सेटअप का जो इतना कुछ हुआ सारा कुछ आपकी जिंदगी में,
वो एक जुमला काफी था। मोइन, बात ये होती है कि जब आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाए, और लाइफ में ऐसी बहुत सी सिचुएशंस आती हैं कि आप कहना चाहते हैं बहुत कुछ, लेकिन यू जस्ट कांट से एनीथिंग, कुछ नहीं कह पाते आप। ये कैफियत मेरी भी है इस वक्त। और आज जो सीरियल है, मैं ये समझती हूँ कि अगर 100% हर घर की नहीं तो 80% हर घर की कहानी है ये, और लोगों के लिए यही मकसद था कि उनको बताया जाए एक औरत जो है वो कमजोर हो के भी इतनी स्ट्रांग है। और 13th एपिसोड में आप लोगों ने खुद देखा होगा एक सीन में जलीसुल हसन उल्फत से ये कहते हैं कि उल्फत मैं बिखर गया था, रेजा रेजा हो गया था, तुमने समेटा है मुझे। ये औरत है, वो औरत बिगाड़ती नहीं है, औरत घर समेटती है। बिल्कुल समेटती, बिल्कुल ठीक कहा। देखिए सारा घर हमारी बातें सुन रहा है। अरे भले सुने भले सुने, आज मैं फट के सामने आ गया हूँ। अरे मैं खुले आम बोलूंगा, सरे आम बोलूंगा। सुन, सुगुप्ता मेरे को बहुत अच्छी लगती है। क्या कहा, कौन अच्छी लगती है? अरे ये सुगुप्ता मेरे को बहुत अच्छी लगती है। क्यों अच्छी लगती है आपको ये? अरे देख तो सही इसने क्या किया। अरे इसने अपने तीन तीन सोतीले बेटों को अपने गले से लगाया। मेरी पहली बीवी जरीना के बेटे गफ्फार को कभी सीने से नहीं लगाया। मेरा गफ्फार या जब देखो, जब तेरी तरफ देखता है कि कब तू इसको सीने से लगा, बेचारा बीवी बीवी में आवाज बोलता है माँ माँ, लेकिन तू कभी हलीमा बाई के घर, कभी खतीजा बाई के घर, कभी किसके घर, कभी किसके घर, मैं तेरे से बिल्कुल बात नहीं करूंगा। ए सुगुप्ता, सावा से बकवास मत कर मेरे सामने, ज्यादा सुगुप्ता मत कर, तेरे चश्मे गिर जाएंगे। सुनिए, ये प्रोग्राम हो रहा है, चलिए बाहर। देखा कैसे जमीन है, बेइज्जत करके निकाल दिए गए। ये तो छोटी जगह है, मेरे बस में चले ने तो तेरे को दुनिया में से बेइज्जत करके निकालू। बाकी मोइन, शाबाश है सुगुप्ता। हां शाबाश है, शाबाश है, शाबाश है। और ख्वातीन और हज़रात, अब आपकी मुलाकात इस सीरियल के एक ऐसे किरदार से करवाते हैं जिन्होंने बहुत कुछ अपनी ज़ात में बर्दाश्त किया और उफ तक ने की अपनी बेहतरीन किरदार निगारी से आँच में और गुज़िश्ता सीरियल्स में अपने फ़न का मुजाहरा किया और आपसे दाद समेटी। हुकूमत पाकिस्तान ने उनके फ़न का एतराफ़ किया, उनको प्रेजिडेंट अवार्ड से नवाजा। इस्तकबाल कीजिए जलीसुल हसन आँच के शफी मोहम्मद। जान लेंगे आप, इतनी इज्जत लोग करते हैं आपकी, खुश हुए आप? जाहिर है खुशी तो होती है। मेरी तरफ से, सब लोगों की तरफ से, पूरे मुल्क के नाजरीन की तरफ से उम्दा फनकाराना सलाहियत पेश करने पर मुबारकबाद कबूल कीजिए। जाहिर है मैं शुक्रिया के अल्फाज कह सकता हूँ, क्योंकि देखने वाले जो नाजरीन होते हैं उन्हीं की वजह से ये सारी इज्जत होती है। जी, मैं समझता हूँ आपके बारे में। अच्छा, जो किरदार आपने इस सीरियल में किया, क्या आप समझते हैं कि माशरे में ऐसे मर्द हैं जिनमें इतना जब्त, इतना सब्र और तहम्मुल हो या इतनी बर्दाश्त हो? ये कैरेक्टर्स डेफिनेटली होते होंगे, बल्कि हैं, क्योंकि ये एक्सेप्शंस में आते हैं। ये इस जैसे लोग ज़्यादा नहीं होंगे, कम होंगे। इस वजह से मैं समझता हूँ कि ये बात सही है कि ऐसे कुछ लोग होंगे ज़रूर।
एक बाप अपने बच्चों के सामने इतना बेबस कभी नहीं हुआ जितने आप अपने बच्चों के सामने बेबस थे। नहीं, ये बात नहीं है। शुरू में चूंकि बच्चे शैटर्ड थे, उनको माँ छोड़ के चली गई थी, इसलिए जाहिर है मैं उनको प्रेशराइज नहीं कर सकता था, और अगर प्रेशराइज करता तो उसके बहुत ही नेगेटिव असरात निकलते। इसलिए मैंने उन्होंने जितनी भी बदतमीजी की उसमें तरफैन को समझाने की कोशिश तो की, लेकिन बच्चों में प्रेशर नहीं आने दिया क्योंकि वो उनको टाइम चाहिए था। अच्छा, मैं ऐसे बोल रहा हूँ जैसे एज वाकई ऐसा था। लेकिन ये कैसी बीवी साबित हुई? वो तो कोर्ट ने वर्डिक्ट दे दिया था। कोर्ट में क्या कहा था आपने? वो डायलॉग हम सुनना चाहेंगे, एग्जैक्टली वैसी जैसे वो थे। क्योंकि राइटर ने जो ये डायलॉग लिखा था, ये डायलॉग उन मर्दों के लिए एक मिसाल की हैसियत रखती है जो मर्द औरत को रुसवा करते हैं किसी भी अंदाज से। उसमें बड़े उम्दा डायलॉग थे, तो हम चाहेंगे कि वो जो कोर्ट में इन्होंने कहे थे वो डायलॉग समय सुनाएं। मुझे बिल्कुल याद नहीं सिवाय इसके कि वो उठ के कहता है कि स्टॉप इट बैरिस्टर साहब, एंड मैं कोर्ट में, उसमें एंड नहीं था, उसमें डायरेक्ट था, कोर्ट में बयान देना चाहता हूं कि ये औरत जो मेरी बीवी भी है, बाहया और बाकिदार है, वो मेरे साथ नहीं रहना चाहती। इट्स ऑल राइट। कुछ ऐसा, वैसे शफी इतने टैलेंटेड है, जब शुरू में टेलीविजन पे आए थे तो दुबले पतले थे, अब फिर इन्होंने पेट वेट निकाल लिया। तो एक दोस्त ने हमारे मुश्तरका इनको बड़ा उम्दा कमेंट दिया कि शफी मुबारक हो, तुम्हें अब लोगों ने तुम्हारे पेट समेत कबूल कर लिया। ये मुझे आज ही टेलीफोन पे बुशरा अंसारी ने कहा। ख्वातीन हजरात, एक ज़हीन इंसान, मेहनती, टैलेंटेड, कैमरे के पीछे रहने वाली वो हस्ती जिसे आप सिर्फ नाम से जानते हैं, सेट डिजाइनर की हैसियत से टेलीविजन ज्वाइन किया और फिर एक बासलाहियत और ज़हीन टैलेंटेड प्रोड्यूसर की हैसियत से वो लोगों से मुतारिफ हुए। आज के प्रोड्यूसर तशरीफ लाते हैं तारिक जमील। मुबारकबादें समेट रहे होंगे पूरे मुल्क से। जी, बहुत ज्यादा खुशी होती होगी कि जो काम आपने इतनी मेहनत से किया वो पार लगा। बेशक, और बहुत अच्छा था। पहली सीरियल थी आपकी? पहली सीरियल। पहली सीरियल और इतनी जहानत से उसे प्रोड्यूस किया। ये सब्जेक्ट शूट करने से पहले जब ये कहानी आई थी तो आपने, आपके जहन के किसी गोशे में ये ख्याल या सवाल नहीं उठा कि ये बहुत मुश्किल सब्जेक्ट पे और बड़े सेंसिटिव इशू पे आप हाथ डाल रहे हैं? सेंसिटिव इशू तो ये था और है, हमेशा रहेगा। मुश्किल उन मानों में तो नहीं है, इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि ये हमारे अपने घरों की कहानी है और सच्चाई पर मबनी कहानी है। इसकी पसंदीदगी की बुनियादी वजह भी यही है कि हर घर में किसी न किसी एक फर्द ने ज़रूर उसमें इन्वॉल्वमेंट अपनी फील की और उसे लगा कि ये मेरी कहानी है। तो अगर ऐसी बात हो कहानी के अंदर और बुनत उसकी ऐसी हो कि वो फिक्शन के उस दर्जे पे ना हो जहाँ लोग फैंटेसी में चले जाते हैं, हकीकत के करीब जब रहा जाए और लोगों को ये महसूस हो कि ये तो हमारी अपनी बात है, तो फिर मुश्किल का तो कोई ऐसा नहीं। बहरहाल एक हवाले से ये मेरे लिए भारी पत्थर या एक हैवी लोड आप कह सकते हैं कि मेरा प्रीवियस एक्सपीरियंस किसी बिग सीरियल का नहीं था, और 13 एपिसोड का सीरियल, 50 मिनट का एक सीरियल, एक एपिसोड, उसमें अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया मुझ पे। जिन लोगों ने नॉवेल पढ़ा उन्होंने कहा कि इसमें ये एग्जैक्टली नॉवेल जो है वो पिक्चराइज नहीं किया गया, इसमें थोड़ा सा मुख्तलिफ था। जी, वो क्या वजह थी, ऐसी क्या बात थी कि जिसने आपको मजबूर किया कि उसमें से थोड़ी सी रद्दबदल की जाए? वो उसकी बुनियादी वजह यह है कि नॉवेल एक ऐसी चीज होती है जो कि पढ़ने के लिए होती है, जो भी उसका कारी है वो अपने तई उसका एक हीला बनाता है।
शायद खुद को उसमें हीरो समझता है या हीरोइन समझता है। अच्छा, नॉवेल के अंदर आप एक सरापा खींचे तो उस पर चाहे आप 200 सफे लिख दें, आप पे कोई एतराज नहीं करेगा। लेकिन वही सरापा अगर आप टेलीविजन के ऊपर या ड्रामे में 50 मिनट दिखाते रहे तो वो कोई भी देखने को आमादा नहीं होगा, तैयार नहीं होगा। तो हर नावल के अंदर मैं समझता हूँ, मेरी जाति राय भी है और दुनिया भर में ये बेशतर ऐसा हुआ है कि जब भी नावल के ऊपर कोई कहानी, नावल के ऊपर कोई फिल्म बनाई गई या ड्रामा बनाया गया तो उसमें रद्दो बदल जरूर हुआ। वो अलग मीडियम है, ये अलग मीडियम। वो चूंकि लिबादा अलग पहना रहे हैं हम उसे और उसके लिए सांचा अलग तैयार कर रहे हैं, तो लिहाजा उस सांचे के एतबार से उसमें रद्दो बदल, उसमें बात चीज़ें छोड़ देनी पड़ती हैं, बात चीज़ें ऐड करनी पड़ती हैं। अल्लाह ताला ने इस सीरियल में कुछ राइटर बहुत अच्छी मिली, इसमें अदाकार बहुत अच्छे मिले मुझे, नए हों पुराने हों, सब ने बहुत बेअंदाजा कोऑपरेट किया। और जो लोग मेरे साथ मेरे दस्तोबाजू बने रहे उसमें मैं उनका शुक्रिया अदा नहीं कर सकता। मसलन जो मेरे इमीडिएट असिस्ट कर रहे थे मुझे, SM जहांगीर, दिन रात के मेरे साथ ही रहे वो। अब्दुल मुजीब साहब जो रोशनी और अक्कासी के जिम्मेदार थे, बड़े सीनियर और बहुत सीनियर हैं, उन्होंने मेरे पास अल्फाज नहीं उनके लिए। इस वक्त भी वो कैमरे इस वक्त भी मौजूद। इसी तरह जो बैरूनी अक्कासी है वो भी हमारे एक बहुत प्यारे और बहुत मासूम कैमरामैन है अब्दुस्समद, इंजीनियर्स में मोहम्मद नवाज। एडिटिंग एक अमल होता है जी, बड़ा मुश्किल और बड़ा इम्पोर्टेंट ये नाम इतना मशहूर हो चुका है आप टीवी पर, जावेद राजकोट वाला जी। इस नाम के अंदर एक खासियत नजर आती है, आम नाम एक, नहीं एक राज नजर आता, एक राज नजर आता है और वो भी कोर्ट का। लेकिन मसला ये, वो बहुत नौजवान है और उन्होंने जिस तरह मेरा साथ दिया, ये मैं अगर सिर्फ शुक्रिया का लफ्ज अदा करूं तो ये उसके लिए पूरा नहीं उतरता। मेरा ख्याल है मैं शुक्रिया अदा ही नहीं करता। मेरा ख्याल है जितने लोगों के नाम लिए गए हैं और इसके अलावा सैफुल हक साहब जी जो सेट डिजाइनर, और बेशुमार लोग, मैं आपसे क्या बताऊं, बूम ऑपरेटर और केबल बॉय से लेकर स्टूडियो हैंड और ऊपर चले जाए, इवन मेरे GMPM, मतलब मैं मेकअप वाले, वार्डरोब वाले, हाँ, सारे लोग जिन्होंने बहुत, ये वो सारे लोग हैं कि जो हमें नजर आते हैं, उतने ही वो लोग हैं कि जो हमें नजर नहीं आते। ये सब जब मिलकर बैठते हैं काम करते हैं तब कहीं जाकर कोई आंच सीरियल सामने आता है। बिल्कुल, इन तमाम लोगों के लिए भरपूर अंदाज में मेरी मुबारकबाद उन तमाम फनकारों को, प्रोड्यूसर को, राइटर को, टेक्नीशियंस को, और ख़ास तौर से उन ख़वातीन और हज़रात जिनको हम नाज़रीन कहते हैं, उन लोगों को जिन लोगों ने इसे देखा, पसंद किया। एक छोटी सी नज़्म है जो हमारे मुल्क के एक बड़े मुमताज़ राइटर हैं, अदीब हैं, शायर हैं, अफसाना निगार हैं, कैफ रिजवानी साहब, ये उनकी एक तहरीर है नज़्म के शक्ल में, वो आपकी नज़र करता हूँ हदिया अकीदत के तौर पे। ये आज था वो सीरियल, ये आज था वो सीरियल, था जिसमें फुल मटेरियल, ये आज था वो सीरियल, था जिसमें फुल मटेरियल, अगरचे ओल्ड थॉट था, मसालेदार चार्ट था, औरतों के सेंटिमेंट्स, औरतों के सेंटिमेंट्स पर करूं मैं क्या कमेंट, किसी को थी बहुत खुशी, कोई बहुत उदास थी, और जितनी नूर ऐन थी वो सब शफी की फैन थी। ये आज था वो सीरियल, था जिसमें फुल मटेरियल, थे उसमें जितने आर्टिस्ट, सभी थे अच्छे आर्टिस्ट, जवानों की पसंद जुदा, थे सब शगुफ्ता पे फेदा।
लरसते जिनके हाथ थे, लरसते जिनके हाथ थे महकली के साथ थे, महमूद अली और आयशा खान शरीफ, बाप हसीन नमा फरहीन अनीका और कुंवर दिखा रहे थे खूब हुनर, ये आज था वो सीरियल था जिसमें फुल मटेरियल। तारिक जमील हिदायतकार, नाहिद सुल्ताना कलमकार, मिली जो दो जहानते तो ढा गई कयामते, रुला दिया हंसा दिया कमाल भी दिखा दिया, ये आज था वो सीरियल था जिसमें फुल मटेरियल, ये आज था वो सीरियल था जिसमें फुल मटेरियल, ये आज था वो सीरियल था जिसमें फुल मटेरियल, ये आज था वो सीरियल था जिसमें फुल मटेरियल, ये आज था वो सीरियल था उसमें फुल मटेरियल, ये आज था वो सीरियल था उसमें फुल मटेरियल, ये आज था वो सीरियल था उसमें फुल मटेरियल, ये आज था वो सीरियल था उसमें फुल मटेरियल, ये आज था वो सीरियल था उसमें फुल मटेरियल, ये आज था वो सीरियल था उसमें फुल मटेरियल।